2 महीने के लिए शहर घूमने गया था भाई। जब घर आया तो पता चला कि भैया हमारे खेत में एक बहुत बड़ी बस आई थी जिसका इंजन खराब हो गया। अब हमारे खेत में फंसाएंगे तो ऐसे ही होगा ना। अब यहाँ पर पुलिस की BMW भी आई हुई थी और 2 गंजे भी आए हुए थे बुलेट बाइक लेकर। तो ये जो है तमाशा देख रहे थे, लेकिन मुझे तो जो है ये बाहर निकालनी थी भाई, खेती भी करनी है। तो मैं अपने छुटकू से ट्रैक्टर को घुसा देता हूँ मिट्टी में, कुछ भी हो जाए भाई इसको बाहर निकाल कर ही रहेंगे। और मेरे छुटकू ट्रैक्टर को पावर मिलती है आपके लाइक से भाई। तो जल्दी से लाइक ठोक दो भाई, हम इतनी बड़ी बस को निकाल पाएंगे अगर आप सभी का आशीर्वाद हमारे लाइक वाले बटन पर रहा तो। और सब्सक्राइब भी कर लिया करो भाई। अब मैंने जो इतनी बड़ी बस को निकाल तो दिया था। अब यहाँ पर अगर इसकी बैंड बज गई थी, लेकिन भाई इसका बीच बीच में ना इंजन काम कर रहा था, जिसकी वजह से मैं इसको बाहर निकाल पाया। मजा आ गया यार।